So guys, I am KD Gamer, actually not KD Gamer Facts Play। तो आपका स्वागत है मेरे एक और नए वीडियो में। तो जनरली आप लोगों से बहुत लोग सोच रहे होंगे भाई ये नाम कैसे चेंज हो गया, नाम तो केडी गेमर था तो फैक्ट्स प्ले कहाँ से होगा। तो भाई देखो बात कुछ ऐसी है कि देखो केडी गेमर ऐसा नहीं कि मुझे नाम पसंद नहीं है, नाम तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन एक्चुअली बात ये है ना कि जो अभी मैं गेमिंग इस चैनल पे नहीं कर सकता हूँ। अभी इस चैनल में बस मैं फैक्ट्स और टेक्स की वीडियो डालूंगा। तो मतलब कि गेमिंग अभी मैं 1 महीने बाद जाके कुछ करूंगा। तो अभी प्लीज गाइस, फैक्ट्स प्लीज माय न्यू नेम। तो लेट्स स्टार्ट अप। आज का थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि क्या होने वाला है। आज हम लोग दिखाने वाले हैं बेस्ट कंपोनेंट ऑफ ब्रांडेड कंपनी इन ब्रांडेड वेबसाइट्स। मतलब कि ब्रांडेड मतलब कि जो ट्रस्टेड है, ट्रस्टेड वेबसाइट सारी। तो आज हम उसके कुछ पीसी बिल्ड के सस्ते पीसी बिल्ड 12,000 या 15,000 के अंदर के कंपोनेंट्स दिखाने वाले हैं। और एक ऐसा पीसी है जो कि मतलब कि बहुत ज़्यादा अच्छा है, उस वो पूरा एक प्री बिल्ड पीसी है। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं गाइस। अभी मैंने चैनल स्टार्टअप किया है, 3 दिन हुआ है और व्यूज आ रहे हैं, व्यूज 30-40 व्यूज आ रहे हैं हर वीडियो पे। लेकिन आप लोग भाई लाइक्स नहीं करते, व्यूज देते हो लाइक्स नहीं करते या फिर सब्सक्राइब नहीं करते। तो भाई दिल से बुरा लगता है यार। तो प्लीज कर देना। हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहला हम लोग का होगा डिवाइस, उस डिवाइस का नाम है हम लोग का जो सीपीयू है, वो एक जो प्रोसेसर है। तो प्रोसेसर मैं आपको अब दिखाता हूँ। तो गाइस हम लोग का प्रोसेसर है i5 का 2400 का 3.1 हर्ट्ज का प्रोसेसर। ये मतलब कि बहुत अच्छा प्रोसेसर आपको इतनी कम प्राइस में अगर मिल जाता है इस वक्त, तो भाई उसके क्या कहने हैं। तो देखो ये वो प्रोसेसर है, मैं आपको एकदम अच्छे से दिखा देता हूँ सब इसके आउटपुट। देखो ये वो प्रोसेसर है, एक्चुअली बहुत अच्छा प्रोसेसर है और ये इतनी प्राइस में आपको मिल जा रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात है। और ब्रांड इंटेल है, इंटेल तो आप जानते ही हो, वन ऑफ द बेस्ट है। आई है तो इंटेल ही होगा। और देखो मैं आपको इसको दिखा देता हूँ। ये 4 कोर है, 4 थ्रेड है। आपको मॉडल नंबर आपको सामने ये स्क्रीन पे दिख ही रहा है, 2400 और 3.1 हर्ट्ज की स्पीड है। और भाई आपको 4 कोर ये सब अगर इतने में मिल जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है। और H61 का मदरबोर्ड है कंपैरेटिव डिवाइस, कि बहुत ज़्यादा अच्छा है गाइस, बहुत ज़्यादा अच्छा है अगर आपको इतने पे वो मिल जाता है। तो ये हमारा प्रोसेसर हो गया, बहुत अच्छा प्रोसेसर है। मैं इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस प्रोसेसर के मतलब कि क्या कहना है यार, बहुत अच्छा है ये। तो मतलब कि अब हम लोग अपने नेक्स्ट चीज के तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हम लोग का रैम। गाइस तो हम लोग अपने 8 GB रैम की तरफ आ चुके हैं, DDR4 की तरफ। वेरी अच्छा है और ये सारे मैं आपको बता रहा हूँ कंपोनेंट सब एक दूसरे से कंपेरेटिव है। तो ये DDR4 का 8 GB रैम है, बहुत सॉलिड रैम है। आप देख सकते हो एकदम मस्त पूरा, देख रहे हो, दिखा देता हूँ मैं आप लोग। बहुत अच्छा रैम है बिल्कुल, और किसी कंपनी भी ब्रांडेड है, मैंने चेक किए थे, कोई धक्का नहीं है। और आपको 1 साल की वारंटी भी शायद दी जाती है इस पे। देखो 8 GB रैम है, रैम मेमोरी टेक्नोलॉजी SODIMM, बहुत अच्छा है। तो और मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि जो हम लोग का जो प्रोसेसर था ये वाला, तो आपको उस पर 1 साल की वारंटी भी मिलती है। तो ये हम लोग का रैम था। रैम की प्राइस है 2940। तो मतलब कि अभी आप सोच रहे हो भाई तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन अभी मैं आपको लास्ट में आके एक चीज़ बताऊंगा ना, उस चीज़ से आपका एकदम सस्ता हो जाएगा। उस चीज़ आप लास्ट में जाके देखना। प्लीज वॉच द वीडियो टिल एंड। तो अभी हम लोग अपने बढ़ते हैं अपने फैन की तरफ। तो भाई इसको फैन को देके दिखाने से पहले मैं आपको बस एक बात कहूंगा कि इसको ले लो भाई, इसको आंख बंद करके ले लो, क्योंकि ये देखो, अगर आप कोई भी मदरबोर्ड लो जो लेना लो, लेकिन फैन तो हमेशा इंटेल का ही लो यार। इंटेल का फैन आप सबको जानते हो, इंटेल का फैन ना कुछ उसके अलावा कुछ नहीं है। और ये i5 को सपोर्ट करता है और हम लोग का प्रोसेसर भी i5 ही है। तो आप फैन को आप देख सकते हो। मैं आपको इसकी क्लोज लुक दिखा देता हूँ, एकदम क्लोज लुक है और यू कैन सी इट वेरी वेल। तो इसमें आई थिंक इस देखो, मैं आपको इसका एक पूरा पूरा का पूरा क्लियर व्यू दे रहा हूँ, ताकि आपको बाद में इसको लेने से पहले कुछ वो ना हो कि भाई ऐसा है वैसा है।
बाकी वीडियो में कुछ कमेंट ना करो। इसका मॉडल नंबर सब कुछ आप देख सकते हो। देखो ये इसका कनेक्टर है, तो देखो इसका मॉडल नंबर ये रहा, और ये कंपैटिबल है विद i3, i5 एंड i7 कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो देखो कंपैटिबल डिवाइस विद डेस्कटॉप। तो अभी ये हम लोग का फ़ैन था कि वेरी अच्छा फ़ैन है, वो बहुत अच्छा फ़ैन है। इसकी प्राइस है 299, मतलब कि मान सकते हो 300 रुपये। तो अभी हम लोग चलते हैं अपने वन ऑफ दी इंटरनल हार्ड ड्राइव की तरफ। 1 TB की है। तो गाइस इसको, ये जो हार्ड ड्राइव है ना, बस बस दो ही चीजें हैं इस पूरे लिस्ट में जिसको पाने के लिए मुझे अपनी एकदम रगड़ना पड़ा है भाई। ये एक हार्ड ड्राइव है, 1 TB की हार्ड ड्राइव है भाई। 1 TB की हार्ड ड्राइव, मतलब कि ये वाली 1 TB की नहीं है, ये 250 GB की है। अभी आप इसको स्टार्टिंग में जब बस आप 1-2 गेम खेलोगे तो आप इसको ले सकते हो। ये मतलब कि 1070 की है, लेकिन 1070, लेकिन अब मैं आपको एक और हार्ड डिस्क दिखाता हूँ। वो इससे बहुत गुना ज़्यादा एकदम बेहतर है। तो वो हार्ड डिस्क अभी आपको मैं शो करता हूँ स्क्रीन पे। सो गाइस ये जो 1 TB की, ये जो इंटरनल क्या बोलते हैं इसको, इंटरनल हार्ड ड्राइव, यस, 1 TB की इंटरनल हार्ड ड्राइव है। ये मतलब कि आपको अमेजोन पे 3200 की मिल जाती है, क्योंकि आपको बहुत सारी अलग अलग वेबसाइट पे जो कि नॉन ऑफिशियल्स है, जिसका कोई ब्रांड नहीं है, तो उस पर आपको मिल जाएगा 1000-2000 में। लेकिन भाई उसका ये नहीं बोल सकते हो कि वो पक्का है, सेफ है। तो मतलब कि मैं इसको ट्रस्ट करता हूँ। मैंने बहुत सारे वेबसाइट पे गया हूँ, मैं इसको ट्रस्ट करता हूँ कि ये बेस्ट है, वन ऑफ दी। तो हमको मैंने इसको पूरा चेक कर लिया है, ये अच्छा है। और मैं आपको सबकी लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये वाला जो है, ये बड़ा रैड डुकला कुछ जो कंपनी है, मैंने उसका ये कॉपी करके जाके नाम सर्च किया था। बहुत अच्छी कंपनी है, और ये थाईलैंड में वो करती है, इसको थाईलैंड में इसका ओरिजिन है। फिर मैं आपको लास्ट में एक चीज दिखाऊंगा, उस चीज को देख के आप टोटली शॉक हो जाओगे। बहुत अच्छा है वो, बहुत, उसकी लुक भी बहुत अच्छी है। तो अब हम बढ़ते हैं वन ऑफ दी हमारे, आपको खुद ही पता चल जाएगा। ये है गाइस हमारा PSU। ये 450 रुपये का है। ये मुझे कैसे भी बहुत मुश्किल से मिला है, मतलब कि ये बहुत अच्छा है, वन ऑफ द बेस्ट है, ये वन ऑफ द बेस्ट। ये आपको 450 वोल्ट की पावर देता है, जो कि हमारे मदरबोर्ड से एकदम मैच कर रही है। मैंने चेक किया है, मतलब कि, और ये फ्लिपकार्ट पे है। अभी मैंने कहा था आपको कि मैं लास्ट में आपको एक चीज बताऊंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है ये। चलो तो इसकी रेटिंग भी आप देख सकते हो, 2.3 है, बहुत सॉरी 3.2 है, बहुत अच्छी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मतलब कि क्या मैं क्या बोल रहा हूँ, ये बहुत अच्छा है, वेरी गुड। तो अभी हम लोग नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं, तो वो है हम लोगों का ग्राफिक कार्ड। वन ऑफ द मेन चीज है ग्राफिक कार्ड। 3900, मतलब कि 4000 की मान सकते हो आप। ये गीगाबाइट का ये ग्राफिक कार्ड है, मतलब कि भाई इससे अच्छा तो हमको नहीं मिला। सबसे सस्ता और सबसे अच्छा है, 2 GB का है, बहुत अच्छा है। अब 4 GB का लोगे तो शायद ना करे, मतलब और भी अच्छा। इनमें अभी आप स्टार्टअप के लिए आप इसको ले सकते हो, किसी भी यूट्यूब के स्टार्टअप के लिए। ये वाला बहुत ही मतलब बेस्ट है, बेस्ट एवर। तो ये ग्राफिक कार्ड मुझे बहुत अच्छा लगा है, मैंने इसका पूरा चेक किया है। और गीगाबाइट कंपनी तो आप जानती हो, वन ऑफ द बेस्ट कंपनी फॉर दिस टाइप। तो मतलब कि ये बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है। तो अभी हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चीज की ओर। ये है गाइस अपना कैबिनेट। आप कोई सा भी ले सकते हो, उसमें कुछ नहीं है। मैं बस आपको सिंपली इसका दाम दिखा दे रहा हूँ। उसका दाम है 1300 रुपये। अगर आपको बैकग्राउंड में कोई साउंड आ रही है तो उसके लिए वेरी वेरी सॉरी। तो ये है एकदम सस्ता है भाई, इससे मतलब कि अगर आप चाहो तो ये भी ले सकते हो। और गाइस मैं आपको ये कॉम्बो दिखाना चाहता हूँ। ये इनकी ये कॉम्बो बहुत सस्ता पड़ेगा। अगर आप इसकी वेबसाइट पे जाओगे आपको वहां से मिल जाएगा। देखो 1000 का ये है विदाउट SMPS, बहुत अच्छा है। ये भी है, क्योंकि सब मिला के आपको ये थोड़ा सा सस्ता दे रहा है। आप ये इसकी कॉम्बो में जा सकते हो, बहुत अच्छा कॉम्बो है। तो भी हम लोग अपने एक और चीज की तरफ बढ़ते हैं, वो चीज है अपना मॉनिटर। तो ये भी मॉनिटर भी बस ऑप्शनल है, आप चाहो तो लो या फिर ना लो।
ये बहुत सस्ता। सॉरी गाइस, तो गलती से वीडियो बीच में कट हो गई थी, तो हम लोग वापस कंटिन्यू करते हैं। मॉनिटर भी ऑप्शनल है, मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहो तो उसको ले सकते हो, बहुत अच्छा है, फुल एचडी देता है, उनके सब कुछ है, बहुत अच्छा मॉनिटर है ये, आप देख सकते हो, बहुत अच्छा मॉनिटर है। तो मतलब कि मैं आपको लिंक दे दूंगा। अब बढ़ते हैं अपने उस सरप्राइज की ओर। सो गाइस, सरप्राइज से पहले हम आपको दिखा देना चाहते हैं, ये कॉम्बो है, बहुत अच्छा कॉम्बो है, जेब्रॉनिक्स कंपनी का है, मतलब कि मैंने ढूंढा था, मुझे ये बहुत अच्छा मिल गया था। तो आप देख ए सॉरी सॉरी सॉरी। तो मतलब कि देखो, ये मुझे बहुत अच्छा लगा ये कॉम्बो। तो मतलब कि बहुत बहुत बेस्ट है। माउस की DPI मैंने चेक की है, आप सब जाके चेक कर सकते हो, बहुत अच्छा है। इसका मतलब कि इसमें RGB भी है दोनों में, माउस में भी और कीबोर्ड में भी। मुझे तो ये बेस्टेस्ट लगा भाई, मुझे बेस्ट है ये कॉम्बो, बेस्ट है। आप चाहो तो आप ले सकते हो। ये स्पीकर है इसके साथ, अगर आप चाहो तो स्पीकर भी ले सकते हो। ये स्पीकर के साथ ज़्यादा महंगा नहीं है, 900 का, क्योंकि 900 और बढ़ जाता है शायद। तो हमने अब सरप्राइज की ओर बढ़ते हैं। आई एम रियली सॉरी गाइस, मैं इसको दिखाना भूल भूल गया था। ये जेब्रॉनिक्स का मदरबोर्ड है, DDR3 का, लेकिन ये आप चाहो तो ले सकते हो, अगर आप कोई DDR3 का 8 GB रैम ले रहे हो तो। लेकिन मैं आपको इसको प्रेफर उतना नहीं करूँगा, आप ले सकते हो, क्योंकि उसकी वेबसाइट कोई इसकी खास नहीं है। तो मैं आपको जो प्रेफर करता हूँ वो ये है। वेट अ सेकेंड। यस गाइस, दिस इज अ वेरी गुड थिंग, क्योंकि ये बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। इसको मैंने चेक किया था, ये आपका आपके कोड को भी आपके प्रोसेसर को भी ये सपोर्ट कर देगा, ये आपके रैम को भी सपोर्ट कर देगा, ये आपका सारी चीज़ें जो किसमें है उस सबको सपोर्ट कर रहा है, बहुत अच्छा है। आप चाहो तो ले सकते हो। वीडियो एक्चुअली बहुत लंबी हो गई है, मैं ज़्यादा लंबा बनाना नहीं चाहता हूँ। तो अभी हम लोग मतलब कि जो मैं आप सबको दिखाना चाहता हूँ, जो मैंने सबसे लास्ट में रखा था, मैं, और ये भी एक आप ले सकते हो, ये 800 वॉट का है, चाहो तो ये ऑप्शनल है। तो हम लोग धीरे धीरे करके उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। तो गाइस, ये हम लोग का लास्ट चीज है, आप शौक हो जाओगे इसको देख के। वन ओनली द हम लोग का प्रीबिल्ड PC, दैट इज दैट ऑफ Amazon। सो गाइस, दिस इज दैट, हम लोग आपको उसको पूरा दिखा देता हूँ मैं। तो ये है हम लोगों का वन ऑफ द प्रीबिल्ड PC, आपको इसके साथ सब कुछ मिल रहा है, मतलब कि मॉनिटर मिल रहा है आपको, इसका PC मिल रहा है। बाकी आप जब PC को ध्यान से देखो तो, रुको, मैं शायद इसमें नहीं, इसमें जूम नहीं होगा, दिखा रहा हूँ। इसमें आपको बस ग्राफिक कार्ड नहीं मिल रहा है, वरना आपको इसमें देखो, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखा रहा होगा, तो देखो 8 इंच का ये इसका एक मॉनिटर है। तो और i5 का प्रोसेसर है, 8 GB रैम है, DDR3, 1 TB का स्टोरेज है, बहुत अच्छा है। 8.5 मॉनिटर है, 120 SSD है। 120 SSD थोड़ा सा मतलब कि सॉरी, यहाँ पे तो 1 TB SSD है, 120 SSD है शायद, नहीं ठीक है फिर भी। और कीबोर्ड माउस और विंडोज भी आपको पहले से मिल रहा है। आप सोच सकते हो कि ये मतलब कि अभी एक और सरप्राइज है, और ये मतलब कि बेस्ट भाई, मतलब कि हमको लगता नहीं है कि आपको, मैंने अब तक जितनी भी चीजें दिखाई हैं इससे अच्छा कुछ होगा। तो मतलब कि आप इसको एक बार इसका लुक तो देखो, सब RGB भी है, आप मतलब कि खुश हो जाओगे भाई। और इसका प्राइस मैं आप सबको रिवील कर देना चाहता हूँ, इसका प्राइस 25,899, मतलब कि 25,900 का है, हम मान सकते हो 25,900। अगर आप इसमें एक वो ऐड करते हो ग्राफिक कार्ड, तो आपका पड़ जाएगा मिनिमम 28,000। तो जब अब मैं जो आपको बताने वाला हूँ गाइस, वो सबसे सस्ता होगा, सबसे सस्ता। अभी एक सरप्राइज आपके लिए, तो आप वो रेडी हो सरप्राइज के लिए। तो गाइस देखो, आज से 1 महीने बाद आ रहा है दीपावली, और दीपावली पे इंडिया की बेस्ट सेल लगती है, फ्लिपकार्ट पे और अमेजोन पे, दोनों पे लगती है। तो और मैं देखो, मैं चाहता तो आपको अलग अलग वेबसाइट से भी ला के कुछ कुछ दे देगा, जो फेक फेक होती है, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया, ये सब अमेजोन और फ्लिपकार्ट की ही है। तो आप चाहो, जब आप इसको मंगवाओगे, सब दीपावली के जो 4-5 दिन का जो ऑफर आता है, आपको मतलब कि अगर ये पूरा मिला के 16,000 इसका वो बन रहा है बजट, तो आपको भाई सोचो, आपको ये 10,000 के अंदर तक का, या फिर 10 11,000 में ही मिल जाएगा।
और आप ये अगर 25,000 का ये मंगवाते हो तो आपको ये कम से कम पड़ जाएगा गाइस 18,000 का। और इसमें आपका वो मतलब कि 20,000 में आपका इतना अच्छा सीपीयू प्लस ग्राफिक कार्ड सब आ जाएगा, वन ऑफ द बेस्ट। और मैं दीपावली के दिन भी इसका आपको दिखाऊंगा कि क्या है इसमें खास। आप इसका उनकी सब कुछ देख सकते हो, ये बेस्ट है। मैं चाहता तो ये सब भी ला सकता था, लेकिन इसका भाई इसका डिजाइन देखो, इसका डिजाइन के सामने तो आई थिंक सब कुछ फेल है। तो गाइस मतलब कि हाँ, जो मैंने आपको बताया आई डोंट थिंक कि इससे अच्छा कुछ होगा। आप चाहो तो आराम से 15,000 के अंदर अपना इन सब कंपोनेंट के साथ पीसी बिल्ड कर सकते हो। फिर आप ये खरीद सकते हो, ज़्यादा महंगा है लेकिन दीपावली के साथ आप बस ये खरीदोगे तो आपका 15,000 में आई थिंक आ ही जाएगा। तो गाइस आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, डेट सेट। तो हम लोग मिलते हैं अपने एक और नए वीडियो में। तो थैंक यू गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।